फ्रेंड्स, मैं हूँ आपका कूल ड्यूड और मैं आज आपके लिए बहुत डिफरेंट वीडियो लाया हूँ। मैं आज अनबॉक्सिंग की वीडियो लाया हूँ, जिसमें आज मैं अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाऊंगा कि मैं क्या अनबॉक्स करने वाला हूँ। सो प्लीज़ लाइक द वीडियो इफ़ यू एन्जॉय एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं एक बहुत ही पॉपुलर गेम के बारे में। इसका नाम है सिम्बा स्क्वैप कैच बॉल गेम। इसके आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। सो अब हम स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, इसका ये ऐसा पैक हो क्या आएगा। इसको अब हम खोलेंगे लाइक दिस। ये खोलेंगे, इसके बाद आपको ऐसा कुछ रैकेट दिखेगा इस टाइप का। सो इसमें आप ये देख सकते हैं, ये ऐसे खुले टाइप इधर पीछे भी। सो अभी इसको हम अगर ऐसे खोलेंगे तो ये नहीं खुलेगा। इधर छोटा स्क्वायर है, इसमें हम अपना थंब डालेंगे लाइक दिस। ये थंब डाल के हमारा ये, और अब हम अपनी 4 फिंगर्स इस पर डालेंगे। ये हो चुका है। और ये जो आपको दिख रहा है ये लॉक है। इसको अब हम ओपन करेंगे ये, जिससे कि ये खुल गया। इसके अंदर 2 बॉल्स है लाइक दिस। ये खुल गई 2 बॉल्स। ये देखिए, ये इसमें डलेगी और ये खुलेगा, ये उड़ेगा। अब हम आपको इसका डेमो बताएंगे खेलने के लिए। तो ये मेरे हिसाब से आपको ये 960 या फिर 989 या फिर 990 तक मिल सकता है ये आपको। सो मैं आपके लिए ये रिकमेंड करूँगा कि आप ये ख़रीदिए। ये टाइम पास के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। सो अब हम आपको डेमो गेम बताने जा रहे हैं। फ्रेंड्स, अब हम आपको डेमो गेम बताए जा रहे हैं इस कूल गेम का। ये बॉल लेंगे हम, इसको यूँ खोलेंगे, इसके अंदर यूँ बॉल फिट करें हमने, इसको बंद कर देंगे। अब ये देखिए फ्रेंड्स, ये आ गई, यू आ गई, यू आ गई। सो इसमें आपको 2 मिल जाएंगे इस तरह से। तो आप 2 लोग लाइक, अभी तो मैं एक ही हूँ, लेकिन वहाँ पे अगर कोई सपोज यहाँ पे कोई खड़ा हो और हम आपको और अब हम ऐसे किसी को देंगे लाइक दिस, तो वो आसानी से बॉल आई और बॉल को यूँ ऐसे कैच कर लेगा। और यह गेम लाइक टेनिस की तरह ही है, लेकिन टेनिस नहीं है। लेकिन ये बहुत अच्छा गेम है, मेरा फेवरेट गेम है। और मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि आप यही ख़रीदें और टाइम पास के लिए यही करें। ये क्रिकेट और इससे भी ज़्यादा अच्छा लगता है मेरे को, और ये बहुत अच्छा गेम है। मैं हमेशा अपने फ्रेंड्स के साथ ये गेम खेलता हूँ। सो आप भी खेलिए और आप भी मज़ा लीजिए। ये आपको 900 से कम का तो पड़ ही जाएगा। So thank you for watching. Enjoy and please like, share, subscribe or comment. If you want to comment, you also comment. क्योंकि आपका कमेंट हमारे लिए बहुत कीमती है और ये बहुत अच्छा गेम है। ये बहुत अच्छा गेम है। मैं आपको यही रिकमेंड करना चाहूँगा। स्वयं यू डालेंगे और यू पकड़ के यू कैच, यू कैच, यू करेक्ट, यू अकेला खेल। अगर आप अकेले, आपका कोई दोस्त नहीं है, लेकिन ये अकेला खेलने में बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा टाइम पास करवाता है। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग।